गाइस जैसे कि आप लोगों को पता है हम कर रहे हैं हमारी साइकिल को रिस्टोरेशन। तो गाइस रिस्टोरेशन का है पार्ट 2। तो गाइस मेरी साइकिल का पूरा पेडल टूट चुका था। तो गाइस अभी मैं आया हूँ पेडल को रिपेयर करवाने मैकेनिक शॉप के अंदर। तो गाइस आप देख सकते हो मेरी साइकिल का हाल बेहाल है। अभी उसमें पेडल एक ही है, दूसरा नहीं है। भैया वहाँ पे बैठ के रिपेयर कर रहे हैं गाइस। तो अपनी साइकिल पूरी तरीके से भी रिपेयर हो रही है। उसके बाद मेरे को वापस जाना है 10 किलोमीटर साइड करके अपने घर। तो गाइस आज की इस वाली वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।